नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जिद्दी खांसी हो या गले की खराश, छोटी मोटी हर प्रॉब्लम का हल है ये नुस्खे। दोस्तों, बढ़ते प्रदूषण और कामकाज में व्यस्त होने के कारण इंसान को छोटी मोटी हेल्थ समस्याएं तो होती ही रहती हैं, जिसको ठीक करने के लिए वो मेडिसिन का सहारा लेता है और उसे लेना भी पड़ता है क्योंकि उसके पास दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं होता। लेकिन इनसे छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपाय सबसे बेहतर उपाय है, जिसका कोई किसी तरह का भी साइड इफेक्ट नहीं होता। आज हम आपको इंसान की होने वाली छोटी मोटी हेल्थ समस्याओं और उससे निजात पाने के लिए घरेलू उपाय बताएंगे, जिससे आप निरोगी और स्वस्थ रहेंगे। खांसी के लिए घरेलू उपाय। दोस्तों, शहद में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो गले में खराश, खांसी और सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से राहत दिलाते हैं। इन समस्याओं से पूरी तरह से राहत पाने के लिए शहद में अजवाइन के फूल भी इस्तेमाल किए जाते हैं। इसका सिरप बनाने के लिए उबले हुए पानी में अजवाइन के फूल डालें। सोने से 10 मिनट पहले इसमें शहद मिलाकर पिएं। दोस्तों, सिर दर्द के लिए घरेलू उपचार, आइए जानते हैं उसके बारे में। लेवेंडर में ऐसे गुण होते हैं जो सिर दर्द से राहत दिलाने में मदद करते हैं। इसे प्रयोग में लाने के लिए लेवेंडर और अदरक की चाय बनाकर पिएं। इससे आपका सिर दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तनाव के लिए घरेलू उपाय। तनाव की समस्या होने पर पुदीने और लेवेंडर की चाय बनाकर पिएं। इसके अलावा इस समस्या को खत्म करने के लिए योगा का भी सहारा लिया जा सकता है और थोड़ी देर अपने आप को समय देकर लंबी लंबी सांसें लें। पेट की समस्या होने पर, पेट में खराबी होने पर दालचीनी और अदरक की चाय बनाकर पिएं। इसे पीने से पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याएं दूर होती हैं। इसे बनाने के लिए पानी गर्म करके इसमें दालचीनी, कटा हुआ अदरक और शहद डालें, फिर इसे पिएं। देखिए आपको कितनी जल्दी आराम आएगा। धन्यवाद दोस्तों।